हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल गुरमीत टेक। तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ फायरबोल्ट की बहुत ही दमदार, बहुत ही बढ़िया वॉच, जो कि साथ में लग्जरी लुक लेकर आती है। आज हम इसकी करेंगे अनबॉक्सिंग, देखेंगे इसमें क्या फ़ीचर्स हैं, कॉलिंग क्वालिटी, साउंड क्वालिटी, स्पीकर कैसे हैं, सभी चीज़ की हम टेस्टिंग करेंगे। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि ऐसी नई वीडियोज़ आपके लिए आती रहें। अगर सब्सक्राइब कर लिया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, कमेंट में सजेशन दें। चलिए शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग। तो बॉक्स खोलते ही सबसे पहले हमें यहाँ पर मिलती है स्मार्ट वॉच। आप देख ही सकते हैं कितना लग्जरी लुक दिया गया है। इसको हम रखते हैं साइड में। बॉक्स के कंटेंट देख लेते हैं इसमें क्या क्या है। सबसे पहले मैग्नेटिक पिन वाली डाटा केबल, उसके साथ हमें मिलता है ये एक टूल, जो मेरे ख्याल से इसका साइज़ मेंटेन करने के काम आएगा। इससे आप उसका साइज़ भी वॉच का मेंटेन कर सकते हैं अपने कलाई के हिसाब से। ये रहा वो टूल। साथ में आपको मिलेंगे यूज़र गाइड, बहुत ही मोटी, इतनी मोटी तो स्कूल में किताबें भी नहीं थी जितनी मोटी है, मजाक कर रहा था। साथ में कुछ आपको यहाँ पर कूपन्स भी मिलेंगे, अलग अलग गाना ऐप के, फायरबोल्ट, सरप्राइज़, बुक माई शो, अलग अलग कूपन्स भी आपको मिलेंगे। चलो इसको रखते हैं साइड में और मेन लुक हम आ जाते हैं अपनी इस वॉच पर। इसका स्टिकर उतारते हैं। चलिए ऑन करते हैं इसे। तो वॉच हमारी ऑन हो गई है। आप इसकी लुक देख सकते हैं कि कितनी लग्जरी वॉच लगती है। बाकी सबके साथ स्ट्रैप अलग आता है, इसके साथ ही स्ट्रैप है, वो भी मेटल बॉडी में। इसके साथ IP67 की रेटिंग दी गई है, वाटर रेजिस्टेंट है, आप पानी पूनी में भी बहुत आराम से लेकर जा सकते हैं। ये हमारी वॉच स्टार्ट हो गई है और इसमें क्रोम भी वर्किंग में है और बहुत ही बढ़िया बढ़िया वॉलपेपर यहाँ पर आपको इनबिल्ड ही दिए गए हैं। टच की बात करें, टच भी बहुत ज़्यादा स्मूथ है। इसमें वेदर आपको मिल जाएगा, शटर मिल जाएगा, हार्ट रेट मॉनिटर मिल जाएगा, टुडे के सारे टास्क मिल जाएंगे आपको, फ़ोन कॉल, वॉइस कॉल, AI वॉइस, आपको सभी फीचर। और राइट साइड स्वाइप आपको करने पर ये सारे फीचर्स मिल जाएंगे, मैसेज, स्टेप्स, स्लीपिंग, ट्रेनिंग, हार्ट रेट, मेजरिंग BP, वेदर, शटर बटन। आप कैमरा भी अपने फ़ोन का इससे कंट्रोल कर सकते हैं, प्लेयर म्यूज़िक भी आप इससे कंट्रोल कर सकते हैं, ब्रीथिंग, गेम्स, फ्लैश लाइट। सेटिंग्स में और भी कई ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे स्टॉप वॉच, अलार्म, टाइमर, ब्लूटूथ कॉलिंग, कॉल हिस्ट्री भी आप इसमें सब कुछ चेक अपना कर सकते हैं, रीस्टार्ट ऑप्शन, पावर ऑफ, QR कोड, सब कुछ यहाँ पर मिल जाता है। तो बात करें इसके कॉलिंग फ़ीचर के, तो कॉलिंग फ़ीचर के लिए यहाँ पर पीछे की तरफ आपको एक माइक्रोफ़ोन दिया गया है और साथ में ही यहाँ पर आपको एक स्पीकर मिलता है, जिसकी क्वालिटी बहुत बढ़िया है, साउंड क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है। होंगे तो बहुत ही साफ़ आवाज़ आएगी, एकदम क्लियर आवाज़ आएगी इससे। इसमें आपको हर चीज़ की नोटिफिकेशन भी मिल जाएगी, जैसे इंस्टाग्राम हो गया, व्हाट्सएप हो गया, डेली के मैसेजेस हो गए, कॉल, और ये सारे फीचर्स इसमें हैं। और सबसे बढ़िया फ़ीचर इसके वॉलपेपर्स में है। इसमें और भी ज़्यादा वॉलपेपर हैं। आप अपने ये देखिए, ये ऐसे ही व्हाट्सएप में और हर चीज़ की आपको, जैसे ये व्हाट्सएप का आपको नोटिफिकेशन आई है और ये मैसेजेस आए हैं, ऐसे ही आपको और भी कई सारे मैसेजेस जो आते रहेंगे, आप ऐसे क्लीन भी कर सकते हैं। इसमें आप बहुत ज़्यादा वॉलपेपर लगा सकते हैं अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। आपको जैसा भी वॉलपेपर अच्छा लगता है आप वो वॉलपेपर कर सकते हैं अपने फ़ोन में। QR दिया गया है जिससे आप दाफिट ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे आप इसमें और भी मॉडिफिकेशंस कर सकते हैं। कोई भी अपने मनपसंद का वॉलपेपर लगा सकते हैं। कोई भी नोटिफिकेशन आप अलाउ कर सकते हैं कि आपको इंस्टाग्राम की नोटिफिकेशन इस पे चाहिए, व्हाट्सएप की चाहिए, मैंने इस पे सब कुछ अलाउ किया हुआ है। सब चीज़ की आपको एकदम परफेक्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो ये रही आपके सामने फायरबोल्ट की वॉच। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें, ताकि मैं आगे और ऐसे इंटरेस्टिंग और इम्प्रूव्ड वीडियो लाता रहूँ। कमेंट में मुझे सजेशन दें कि मैं कैसे अपनी वीडियो को और इम्प्रूव कर सकता हूँ।
ओके, थैंक्स।